रिसेंटली गाइस मैंने एचपी का गेमिंग कीबोर्ड ऑर्डर किया था और उसी के बारे में आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ। ऑलमोस्ट मुझे 1 वीक हो गए हैं इस कीबोर्ड को यूज करते हुए, तो मैं उसका पूरा एक्सपीरियंस मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। और चलिए मैं दिखाता हूँ कि मैंने इसको कहाँ से बाई किया था और कितने में बाई किया था। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये एचपी का GK400Y मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है, लाइक जो 8 GB है। और ये कीबोर्ड मैंने अमेज़न से लिया था और मैं जस्ट अभी चेक कर रहा हूँ, वो अमेज़न पे आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है, करंटली अनअवेलेबल बता रहा है। तो ये ओवरऑल जो इसका मैं फर्स्ट लुक दिखाने वाला हूँ आपको, ये कीबोर्ड ऐसा दिखता है, जो काफ़ी प्यारा लाइट लगा हुआ है इसमें। फुल्ली RGB है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है मुझे। जैसा मैंने आपको बताया कि मुझे यूज करते हुए 1 वीक हो गया है, अभी तक कोई लैग कुछ भी प्रॉब्लम तो अभी तक आई नहीं है। और मैं इसके कुछ अमेजिंग फीचर्स के बारे में बता देना चाहता हूँ, कुछ लाइट के इसके जो फंक्शंस जो इन्होंने दिए हुए हैं एचपी की तरफ से। सो इसमें हम जब फंक्शन के साथ में यहाँ पे इंसर्ट बटन प्रेस करते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पे कुछ एरो जो लाइट्स हैं, यहाँ पे कुछ इधर की जो गेमिंग लाइट होती हैं जो मोस्टली जो गेम के लिए यूज करते हैं, वो यहाँ पे दिख रहा है आपको, देख सकते हैं एरो कीज। और यहाँ पे WASD ये एक्टिव है। उसके बाद फिर अगर हम फिर से ये फंक्शन के साथ में अगर हम यहाँ पे होम बटन प्रेस करते हैं तो यहाँ पे पूरी लाइट्स जो है वो बंद हो चुकी है। एंड फिर से हम अब बटन प्रेस करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं लाइट का एनिमेशन चल रहा है। फंक्शन डिलीट प्रेस करेंगे तो यहाँ पे लाइट ऐसे चल रही है वेव के तरीके से, और भी है इसमें। एंड प्रेस करते हैं तो वही फंक्शन अगेन वर्क करेगा। पेज अप डाउन करेंगे तो यहाँ पे ऐसे चलता रहेगा। हम इसको ऐसे बाय डिफ़ॉल्ट रखते हैं अभी, क्योंकि मैं मोस्टली ऐसे यूज़ करता हूँ। बेसिकली गेमिंग के लिए ज़्यादा बेटर है। कुछ लोगों को ये आँख मुँह में चुभता भी है, बट मेरे लिए तो फ़िलहाल अभी सही है ये। और रही बात इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में अगर बात करें तो इसका जो हार्डवेयर यूज़ किया गया है सीरियसली बहुत सॉलिड है ये। और इसका जो है वेट भी काफ़ी है, वेट भी काफ़ी अच्छा है इसका। वॉइस आपको सुना देता हूँ कुछ टाइप करके, कैसी इसकी वॉइस आती है। अगर हम कुछ भी प्रेस करते हैं स्पेस बार, यहाँ पे न्यूमेरिकल कीबोर्ड जो भी है हम इसमें प्रेस करते हैं तो इसकी जो वॉइस है ना, काफ़ी अच्छी आ रही है। प्रेस करने में अच्छा लगता है यूज़ करने में। इसकी क्वालिटी एक नंबर है, नो डाउट। अभी तक यूज़ करते हुए मुझे 1 वीक हो गया, फिलहाल अभी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। इस कीबोर्ड को लेकर के मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है, काफ़ी कूल है। और इससे पहले मैं आर्ट स्पोर्ट का कीबोर्ड यूज़ करता था, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी जिसकी वजह से मुझे चेंज करना पड़ा। तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस हो रहा है इसके साथ में। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके बताएं कि आपका एक्सपीरियंस इस कीबोर्ड को लेकर के कैसा रहा, एंड आपका ओपिनियन क्या है, इसको बाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करिए, एंड थैंक यू।